आज मैं गाइस आपको दिखाता हूँ एक स्किनीएस्ट कूलेस्ट फोन। ये है लेटेस्ट Oppo Reno 11। लेट्स सी इनसाइड क्या क्या मिलता है। TPU केस, सिम इजेक्टर पिन, मैनुअल्स, 67 वाट का चार्जर, ऑफ कोर्स USB टाइप A to टाइप C केबल, एंड द Oppo। ऑन द फर्स्ट इंप्रेशन में आई एम स्पीचलेस। जैसे लग रहा है कि इसमें पहले से कोई स्किन अप्लाई की गई है। अगेन वो तो बाद में पता चलेगा कितना स्क्रैच होता है। फोन काफी स्लिम है और सीरियसली बहुत ही ज्यादा लाइट वेट है। जस्ट 3 कैमरे हैं, 50 MP प्लस 32 MP एंड 8 MP अल्ट्रा वाइड।